फ्रेंड्स, आप सबका मोस्ट वेलकम है मेरे स्टार पॉइंट चैनल में। तो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे आज इलेक्ट्रिक मॉस्किटो किलर की। तो फ्रेंड्स, इससे आप समझ गए होंगे कि इलेक्ट्रिक मीन्स इसमें इलेक्ट्रिक होगी जिससे कि मॉस्किटो इलेक्ट्रिक शॉक से मर जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस टाइम पे ऐसा माहौल है, इस टाइम पे बारिश हो रही है जिसके कारण से मॉस्किटो और जो आसपास के एरिया ऐसा है जिसके कारण मॉस्किटो बहुत ज़्यादा हो रहा है और घरों में आ जा रहे हैं, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा लोगों को परेशानी हो रही है, वो ढंग से सो नहीं पा रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं रिव्यू करूं, अनबॉक्सिंग करूं इलेक्ट्रिक मॉस्किटो किलर की। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जैसे कि मॉस्किटो किलर मैं खरीद के लाया हूं। इस टाइम पे मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसे अमेजोन से मंगा लूँ, बट इस टाइम पे लॉकडाउन है जिसके चक्कर से अमेजोन से मैं अवेलेबल नहीं कर पाया हूँ। बट मैंने सोचा क्यों ना मैं शॉप से जाके ले आऊँ, जिससे कि मैं इसका अनबॉक्सिंग करूँ और लोगों को इसका सोल्यूशन पता चले कि लोग खरीद पाए। इसके द्वारा मतलब लोग मॉस्किटो किल करें, मारे, जिससे कि रात में अच्छे से सो पाए। और इसको हम ओपन करते हैं और बताते हैं इसकी क्या क्या क्वालिटी है, जिससे आप भी अब खरीद पाए और आपको अच्छा लगे। तो फ्रेंड्स, ओपन करते हैं। फर्स्ट इसके अंदर आप देख सकते हैं किस तरीके से रैप कर रखा है शॉपकीपर ने, इसे जब कंपनी वालों ने दिया उन्हें। तो फर्स्ट मैं ओपन करता हूँ इसका चैन, देख सकते हैं। एंड तो फ्रेंड्स, इसको तो मैं रखता हूँ यहाँ, इसकी ज़रूरत कुछ है नहीं, इसकी भी अभी कुछ ज़रूरत है नहीं। तो फ्रेंड्स, जो भी है इसको रीड करते हैं, इस पर देख क्या रखा है डिटेल। तो फ्रेंड्स, रॉकलाइट कंपनी है जिसने इसे बनाया है, और इसे आगे मैं बताता हूँ, एनर्जी सेफ एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, ये ऐसे लिखा हुआ है। एंड डबल हाई वोल्टेज सर्किट एंड लार्ज बैटरी कैपेसिटी, और इसके साथ एक चार्जिंग करने के लिए डाटा केबल दे रखा है, एंड एलईडी लाइट। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं एलईडी लाइट यहाँ दे रखा है और लाइट है। और इसे ऑन करके देखते हैं एक बार। ऑन तो हो नहीं रहा, बट एक बार चार्ज पर लगा देते हैं 15 मिनट, उसके बाद फिर इसे चला के दिखाएंगे आपको। जैसे कि देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। एंड ये देख सकते हैं जैसे ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया। और तो फ्रेंड्स, 15 मिनट वेट कर लेते हैं जिससे कि उसमें चार्ज हो जाएगा, और इसके बाद मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, हमारा मॉस्किटो किलर चार्ज हो चुका है, तो आपको मैं दिखाता हूँ निकाल के। तो फ्रेंड्स, आप फर्स्ट तो मैं इसको बताऊंगा, बिल्ड क्वालिटी आप देख सकते हैं कितना हैवी है, और जो इसके ऊपर जो जाली दे रखी है आप देख सकते हैं, 3 लेयर है, एक फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। इसके अंदर 2 अर्थिंग दे रखी होती है, एक जो पॉजिटिव यहाँ पर होता है और नेगेटिव यहाँ दे रखा होता है। अगर ये जाली अगर आपस में टच हो जाए जिससे शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, जिससे कि ख़राबी होने के चांसेस होते हैं। तो कई बार हमें इसे सेफ्टी से यूज़ करके सेफ्टी से रखना होता है। और बाकी आपको दिखा देता हूँ, ये ऑफ और ऑन दोनों चीज़ें दे रखी है। ये ऑन करते हैं, ठीक है। और ये लास्ट एक और है, इसके अंदर 3 टिप्स दे रखी है, 3 बार आप से आगे पीछे कर सकते हैं। थर्ड, जो लास्ट आप ट्रिप करेंगे स्विच को तो लाइट जल जाएगी। अगर अंधेरे में अगर आपको मच्छर कहीं देखना है, जैसे लाइट ऑफ करके सोते टाइम पे, तो आप उससे भी ऐसे करके मार सकते हैं जिससे मच्छर आपको मॉस्किटो दिख जाएंगे। एंड फ्रेंड्स, अगर आप बीच में रखते हैं अगर स्विच को, एंड इस स्विच से जो आपको येलो स्विच दिख रही होगी, इसे ओपन करते हैं तो एक लाइट जलती हुई दिखेगी, जिससे पता चल जाएगी इसके अंदर करंट चल रहा है। और जिससे कि आप अगर मच्छर इसमें टच होगा तो मर जाएगा मच्छर, तेज की आवाज़ आएगी बड़ाम बड़ूम करके, जिससे मच्छर मर जाएगा। जैसे कि अभी फ़िलहाल में आपने देखा, एक इसके अंदर मच्छर आके टकराया जिससे मॉस्किटो मर गया। तो फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी चीज़ है। बाकी जो भी आप बेकार में वेस्ट करते हैं मनी को, आप मॉस्किटो लाते दीवार में लगा देते हैं, धुआं होता है बेकार में, कितनी कॉस्ट पड़ जाती है उसकी। अब 2-4 बार अगर ख़रीदते हैं तो 2-4 बार जो मॉस्किटो किलर लेके आते हैं, वही पैसों का अगर एक रैकेट पे लगा देंगे इलेक्ट्रिकल मॉस्किटो किलर पे, तो आपकी लाइफ टाइम पे इसकी वैसे ही ज़्यादा होती है। और वो ये मान लीजिए, ये आपको समझ लीजिए 2 साल 3 साल आराम से चलता है अगर अच्छे से यूज़ करेंगे तो।
तो फ्रेंड्स मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ज़रूर इसे लें, और ये बहुत ही अच्छा है। आप जैसे एक बात ये भी है कि आप बच्चों से इसे छुपा के रखें। जैसे कोई छोटे बच्चे होते हैं घर में होते हैं, तो कभी अचानक से उन्होंने ऑन करके आपने छोड़ दिया, इसके ना इलेक्ट्रिकल चल रही थी, बट अचानक से उन्होंने ये बटन दबा दिया, उसने टच कर दिया किसी का रैकेट जैसा समझ के, तो इससे करंट का झटका लग सकता है, जिससे कि लोग कहते हैं शॉक लग जाएगा, जिससे बच्चे रोएंगे। वैसे कुछ इससे खास होता नहीं है, बस ये मच्छरों के लिए है कि जो उनको इतनी तेज शॉक लगता है जिसके कारण वो मर जाते हैं, बट इंसान को पता ही है ये इतने झटके से कुछ होने वाला नहीं है। तो फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके प्राइस की। तो मैं बताता हूँ कि मैं इसे अभी फ़िलहाल में तो मैं माया शॉप से ख़रीद के लाया हूँ लॉकडाउन के चक्कर से, बट जब मैंने अमेज़ॉन में देखा तो ये 350 से लेके 500 तक के बीच में आपको अमेज़ॉन में अवेलेबल हो जाएगा। तो आप इजीली से अमेज़ॉन से मंगा सकते हैं, बट मुझे तो बहुत प्रॉब्लम हुई लाने में शॉप से, क्योंकि कई शॉप वालों के पास से होता नहीं है, तो बेकार में आप टाइम वेस्ट करेंगे। अमेज़ॉन पे आप डायरेक्ट सर्च करें कौन से कलर का आपको कैसा चाहिए, कितने प्राइस का चाहिए, किससे ज़्यादा क्वालिटी का चाहिए, तो आपको मिल जाएगा। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप वहाँ से डायरेक्ट मंगा सकते हैं। तो सो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट। नीचे आपको सब्सक्राइब का एक बटन दिख रहा होगा, उसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो मेरी आए तो आप अपने नोटिफिकेशन पर देख के पता लग जाएगा आपको कि नेक्स्ट वीडियो मेरी आ गई है, और उसे देख सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।